हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू योर चैनल स्टडी विद बीके। दोस्तों, आज की इस खास वीडियो में हम बात करने वाले हैं केबीएस एनबीएस जेएसए परीक्षा भर्ती 2026 के बारे में। तो दोस्तों, आप सभी साथियों ने अपने अपने आंसर की चेक कर ली होगी। आंसर की आने के बाद आपके मन में सबसे बड़ा क्वेश्चन आ रहा है इसकी कट ऑफ को लेकर। साथ ही साथ जो मेन क्वेश्चन है वो दोस्तों आपकी टियर 2 की तैयारी किस तरह से करनी है, साथ ही साथ मेंस की तैयारी किस तरह करनी है, ये सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ इन द एंड इस वीडियो में। तो दोस्तों, आपको क्या करना है, हमारे इस वीडियो को लाइक करना है और प्लीज़ इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है। साथ ही साथ चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं और दोस्तों आप चाहते हो कि आपको पल पल के अपडेट मिलते रहे, तो दोस्तों आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे, देखिए आपको मैं चीज़ क्लियर कर दूं, जैसे कि ये हमारे मैंने आप जैसे कि कट ऑफ बताई थी। अगर आपने नहीं देखी जाकर देख लीजिए, उसी कट ऑफ के आसपास आपकी कट ऑफ देखने को मिली है। यानी कि जो मैं आपको कट ऑफ दे रहा हूँ ये कई सारे चैनलों के सर्वे के बाद, बच्चों से पूछताछ के बाद, पेपर का एनालिसिस करने के बाद देन मैं आपको ये चीज़ें प्रोवाइड कराता हूँ। तो दोस्तों, इस वीडियो को ध्यान से आपको देखना है। तो देखिए, सबसे पहले मैं बात करूँ इस वीडियो में कट ऑफ के बारे में और फिर बात करेंगे आपकी कैटेगराइज क्या आएगी। देखिए, जैसे कि आपको पता पोस्ट आपकी कितनी है, 1312 पोस्ट है। कितनी पोस्ट है? 1312 पोस्ट है और इसका 10 गुना मानिए तो लगभग 13,120 13,120 पोस्ट मान के चलिए। ठीक है, यानी कि इतने बच्चों का आपका सिलेक्शन होगा आपका मेन एग्जाम के लिए। ठीक है, तो 13,000 बच्चों में से कितनी कट ऑफ जा सकती है? तो अगर आप यूआर कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, जी हाँ, यूआर कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और ये आपको पता होगा एक प्रश्न आपका 3 नंबर का है। अगर आपका स्कोर 178 से प्लस है, जी हाँ, 178 से प्लस आपका स्कोर है यूआर कैटेगरी में, तो दोस्तों आपका अच्छा स्कोर है, आपको बिल्कुल टियर 2 की तैयारी में लग जाना है। ओबीसी कैटेगरी की मैं बात करता हूँ, अगर ओबीसी कैटेगरी में अगर आपका स्कोर 167 प्लस है तो दोस्तों ये आपको बहुत ही शानदार स्कोर आपका है। इसी प्रकार हम बात करें एससी कैटेगरी की, एससी कैटेगरी की मैं बात करूं, अगर आपका स्कोर 158 के आसपास है, 158 से प्लस है, तो दोस्तों ये आपका गुड स्कोर है। इसी प्रकार हम बात करें एसटी कैटेगरी की, तो एसटी कैटेगरी में लगभग 150 अराउंड आपका स्कोर होना चाहिए। और आपके एस सर्विसमैन की मैं बात करूँ, यहाँ पे अगर आपका स्कोर 70, 80, 90 भी है तो दोस्तों आपका अच्छा स्कोर है। इतना अच्छा स्कोर आपका है तो बिल्कुल आपको टाइपिंग की तैयारी में लग जाना है। और साथ ही साथ जो आपका मेन एग्जाम है, देखिए पहले बात तो मैं करूँ करते हैं टाइपिंग की। देखिए, टाइपिंग आपकी एक स्किल है, इसको आपको सीख के रखना है। ठीक है, तो बिल्कुल टाइपिंग इतना स्टार्ट कर दीजिए। जो आपका स्किल टेस्ट होगा उसमें आपका पहले तो टाइपिंग होगी। ठीक है, टाइपिंग का कोई भी नंबर नहीं दिया जाएगा। उसके बाद आपका होगा कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट। ठीक है, सीपीटी। इसमें कंप्यूटर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अगर आपने टाइपिंग में क्वालिफाई नहीं हुए आप, तो दोस्तों ये आपको देने को नहीं मिलेगा। तो दोस्तों आपको क्या करना है, टाइपिंग की तैयारी में लग जाना है। टाइपिंग बिल्कुल आपको 1 घंटे स्टार्ट कर देनी है। साथ ही साथ जो आपका टियर 2 एग्जाम लगा हुआ है जिसमें आपकी जीके के क्वेश्चन, रीजनिंग के क्वेश्चन, कंप्यूटर के, उसको तो पढ़िए पढ़िए, बड़ी ध्यान से पढ़िएगा। और दोस्तों टाइपिंग भी आपको स्टार्ट कर देनी है ताकि दोस्तों बिल्कुल आपको मौका मिले, बिल्कुल आपका अच्छा एग्जाम हो और फिर ये ना हो कि आपकी टाइपिंग ना निकले। तो बिल्कुल टाइपिंग की तैयारी में लग जाना है। ठीक है, तो मैंने आपको बता दिया इतना, अगर आपका स्कोर है तो बिल्कुल आपको तैयारी में लग जाइए, टाइपिंग स्टार्ट कर दीजिए और बढ़िया से अपने जीके के क्वेश्चन जो आपके डिस्क्रिप्शन में पूछे जाएंगे, रीजनिंग हो गई, आपकी कंप्यूटर हो गई, तो इस तरह को पढ़ना है। फिर भी आपको कोई क्वेश्चन हो, कोई क्यूरी हो, कोई डाउट हो जो आप हमसे पूछे जाते हैं, कमेंट सेक्शन बॉक्स में जरूर लिखिएगा। मैं दोस्तों उसका आंसर प्रोवाइड करा दूंगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।